दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ एक नए स्पीकर के बारे में जो कि बजट स्पीकर है। तो आज मेरे पास एक फ्लिपकार्ट से स्पीकर रिसीव हुआ। आज यहाँ बहुत बारिश था इसलिए पैकेज भी गीला हो गया। चलो इसको फिर हम अभी अनबॉक्सिंग करके आपके सामने दिखाएंगे। आप लोग देख सकते हो एक बड़ा सा डब्बा है, इसमें ब्लूटूथ स्पीकर है। यह है प्रोटोनिक्स का ब्लूटूथ स्पीकर है। इसका मॉडल नंबर है, मॉडल मतलब नेम है ब्रिज 2 सिंपली लाउड एंड क्लियर। इसमें जो लिखा है, इसमें क्या क्या फंक्शन अवेलेबल है वो आपको मैं आपको बताता हूँ। TWS फंक्शन, आप लोग समझ रहे हो TWS फंक्शन क्या होता है। अगर सेम ब्लूटूथ स्पीकर आपके पास दो है तो उसको आप कनेक्ट करके दोनों को एक ब्लूटूथ के साथ चला सकते हो। मतलब एक फ़ोन से आप दो ब्लूटूथ स्पीकर आप चला सकते हो। और इसमें इनबिल्ट माइक है, हाई क्वालिटी बैटरी है, लॉन्ग लास्टिंग प्ले टाइम है और माइक्रो कार्ड SD स्लॉट है, क्लियर बेस साउंड है और इंटेलिजेंट पावर सेफ डिज़ाइन है और स्पेल बिंडिंग म्यूजिक एंड लाइट है। मतलब इसकी ब्लूटूथ स्पीकर की जो ऊपर है उसमें माइक लाइट लगा हुआ और IPX4 वाटर रेजिस्टेंट डिज़ाइन है। फ्रीक्वेंसी रेंज ऑफ इक्विपमेंट, अभी हम इसको खोल के देखते हैं क्या मतलब इसके अंदर क्या क्या दिया है। चलो अब हम इसको ओपन करके देखते हैं। आप लोग देख सकते हो ये जो स्पीकर है बहुत हेवी है, काफ़ी लंबा है स्पीकर। इसके अंदर एक माइक्रो USB चार्जर केबल दिया है और एक ऑक्स केबल दिया है। ऑक्स केबल है और एक माइक्रो USB चार्जर केबल। ये है वारंटी कार्ड और ये है यूज़र मैनुअल ब्रिज 2। चलो फिर अभी हम इसका म्यूजिक टेस्ट करेंगे। अभी सुन सकते हो आप लोग कितना धांसू आवाज है इसकी। बेस भी बहुत बढ़िया है। ऊपर में रेनबो कलर आ रहा है, कभी ग्रीन, कभी रेड, कभी ब्लू। तो दोस्तों ये स्पीकर आप लोगों को कैसा लगा? मैंने 3-4 स्पीकर को अनबॉक्सिंग किया हूँ बट ये मेरे को बहुत बढ़िया लगा। इसकी आवाज़ जो है बहुत बढ़िया है
और मैं बताऊंगा आप लोगों के बजट स्पीकर है। इसकी रेट ऐसी भी आप फ्लिपकार्ट में चेकआउट करोगे तो 2500 लगभग आएगा, बट इसको मैंने 10% डिस्काउंट में लिया हूँ, मेरे को 2250 में मिला है। तो बड़ी बहुत मतलब बजट स्पीकर है, 20 वाट की स्पीकर है और आपको 2250 में मिल रहा है। आप लोग इसको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको चेकआउट कर सकते हो और इसको ले सकते हो। बहुत अच्छा आवाज़ है इसकी। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, अगर हमारी चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना।